नमस्कार दोस्तों, हाल चाल भोजपुरी में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज सुबह हमें हिट मशीन खेसारी जी का एक बेहतरीन सैड सॉन्ग रिलीज किया गया है बॉस म्यूजिक भोजपुरी से। गाना का बोल है दिल टूटल हुई, और इस गाने का लिरिक्स है आरसी परवीन जी का, जो कि काफ़ी बेहतरीन लिखे हैं। और आर्या शर्मा जी का म्यूजिक भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से बनाया गया है। और खेसारी लाल यादव जी इस गाने को बहुत ही बेहतरीन आवाज़ में गाए हैं। और बात किया जाए वीडियो क्वालिटी, तो वीडियो क्वालिटी एक नंबर का इस गाना का बनाया गया है। जो लोग नहीं सुने हैं एक बार जाकर जरूर सुनिए। बॉस म्यूजिक भोजपुरी पर रिलीज किया गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।